छोड़ दो। 45 रुपये का है कुछ तो, 100 रुपये का कूलेंट है, 10 रुपये का कोई रबड़ वबड़ पता नहीं कि 530 रुपये का ऑयल है ये चीज़, और 400 रुपये लेबर चार्ज। भाई लेबर चार्ज कुछ ज़्यादा ही ठोक दी इन्होंने। तो अपनी भाई क्या ही हो रहा है, देखो तो सही कितनी बुरी हालत। ओहो। हेलो गाइस, वेलकम बैक अनदर न्यू व्लॉग। भाई आज के व्लॉग में भाई ये कल में व्लॉग नहीं डाल पाया क्योंकि भाई अपने पास बाइक नहीं थी, को पता आपको है ना। और अब अपन चल रहे भाई बाइक को लेने के लिए। मौसम ऐसा कैड़ा हो रहा है एकदम भाई, मौसम दिखा देता हूँ आपको, ये देखो है। और भाई ऐसा चलना पड़ रहा है 11 नंबर की बस से, क्यों भाई तो वो चीज़ है। तो अभी चलते हैं भाई पैदल पैदल, फटाफट से। पैदल नहीं कोई आएगा तो चलते हैं, है ना। बाइक भाई विदाउट बाइक ना भाई ऐसे कतई हड़बड़ा सा गया हूँ मैं, रहा नहीं जाता भाई विदाउट बाइक। बट कोई नहीं, आज मिल जाएगी जहाँ तक भी। तो फटाफट से भाई अभी शोरूम चलते हैं, उसमें क्या काम होना है क्या नहीं है तो वो दिखाते हैं आपको, है ना। और बारिश इतनी ज़्यादा हो रखी है, ज़्यादा भी नहीं है ना, थोड़ी यार आती रहती है, अजीब सा ही हो रखा है। और भाई ग्रीनरी देखो कितनी प्यारी है ना, लग रही है ना जहर। तो वो चीज़ है। तो चलो पैंतर चलते हैं भाई फटाफट से, बाकी दिखाता हूँ अपनी बाइक में क्या काम होना है क्या नहीं है। चलते हैं फटाफट। A few moments later. ये अपनी बाइक है भाई, पूरी खुल गई। ये देखो उसमें क्या वो बेरिंग खराब था, तो भाई साहब यहाँ से खुला ऊपर से। ये टाइमिंग चेन वगैरह और चेक करवा लूँगा इसकी ना। भाई देखो पूरी खुल गई यहाँ से। तो अभी चेक करते हैं भाई, कूलेंट विलेंट सब लीक हो रखा है। सर्विस भी आ रखी है, सर्विस भी करवाएंगे। ये देखो ये हाल है कुछ। ये है ना यार, हाँ पूरी हिलब लग जाती है अगर टाइमिंग चेन लूज होती तो। बिल्कुल टाइट है। हाँ टाइट है, समझ गई। ठीक। नू हिलती है जब बदली आए। सेल्फ मारो। छोड़ दो। गर्मी लग रहा है। लाइट कैसे चलेगी आज? आ गया भाई साहब अपनी बाइक मिलने के बाद। भाई इतनी खुशी हो रखी है ना भाई साहब। ये देखो ये डलवाया है किसमें मैंने, है ना। अब मैं बताता हूँ आपको। ये खड़ी है अपनी बाइक। अब इसकी आवाज़ मैं आपको अभी एक बार सुना दूंगा। बाकी भाई सर्विस वगैरह करवाइए। और ये तो मेन जो इसमें इंजन है ना, इंजन में ना ये बेरिंग ख़राब थी एक, कैन अकॉर्डिंग टू शोरूम वाले, नॉट मैं अकॉर्डिंग टू शोरूम वाले ये ख़राब थी। अब मुझे तो नहीं पता, अभी बाकी देखता हूँ आवाज़ वगैरह आएगी नहीं आएगी। वैसे मेरे हिसाब से नहीं आनी चाहिए। एक और बाइक थी उसमें भी यही ख़राब थी, तो नहीं आनी चाहिए वैसे तो। बाकी देखते हैं अभी क्या रहता है क्या नहीं रहता। बाकी चेन चक्के वगैरह भी आए हुए हैं अपने, और क्लिच प्लेट वगैरह भी हैं, तो वो अपन बाद में करवा लेंगे जब थोड़ा धीरे धीरे। बाकी तो भाई अरे भाई बहुत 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 मिस करा इसको, है ना। इसके बिना तो ये समझो कुछ नहीं है भाई। इधर उधर जाने के लिए मुझे भाई लोगों से बाइक मांगनी पड़ती है ना। स्प्लेंडर है, उससे मन नहीं करता जाने का। तो ये है, अब धुलाई वुलाई तो नहीं करके दी इन्होंने, थोड़ी सी शायद मेरे हिसाब से चेन, हाँ चेन लूज़ थी, वो थोड़ा टाइट करके दिया है। और बाकी भाई अपनी बाइक कंप्लीट हो चुकी है। मेन तो ये डला 100-200 रुपये का था, बट ये ना जान ले लेता है भाई। इंजन नॉइज अरे यार है हरा, मैं परेशान हो गया एकदम। इसका ना बिल दिखा देता हूँ आप लोगों को कितने का बैठा है। देखो बिल निकल जा गाइस, देखो जेब में रख रखा मैंने, देखो एक बार ना। और बारिश से आ रही है यार, वैसे दिखाना तो मुझे घर पे था बट कोई नहीं, रहा नहीं जाता गाइस इतना। ये रहा भाई बिल, इसका बिल बैठा है 1300, कहाँ गया, 1359, 1359 रुपये का, मतलब 1360 रुपये का बैठा है। 1359 का बैठा है। इसमें देखो भाई इन्होंने क्या क्या करा। एक तो करा है ये क्या, ऑयल्स क्लीनर कुछ तो क्या है ये, 243 रुपये का है कुछ तो। 100 रुपये का कूलेंट है, 10 रुपये का कोई रबड़ वबड़ पता नहीं कि 530 रुपये का ऑयल है ये चीज़। और 400 रुपये लेबर चार्ज। भाई लेबर चार्ज कुछ ज़्यादा ही ठोक दी इन्होंने, तो अपनी देना पड़ता है भाई, क्या करूँ है।
अब बाहर से करवाऊँ तो फिर दिक्कत होती है। बाकी लेबर चार्ज 400 रुपये बहुत ज़्यादा लेता है भाई। 400 रुपये लिया, मिल गई बाइक। कहने का मतलब ये है कि बाइक मिल गई। अब वापस से मोटो व्लॉग आएगा अपना एकदम प्यारा वाला। और अभी ना पहले घर चलते हैं यार, घर पे चलना मुझे। और ये अपनी बाइक की धुलाई करवानी है भाई, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदी हो रखी है। या फिर शाम को कराऊंगा। ये बारिश देखो, बारिश सी मतलब हल्की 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 सी बारिश हो रही है, तो इतनी तेज़ नहीं हो रही, बट हल्की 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 सी बारिश। और ये वाला बेरिंग में ले ही आया था। अब ये तो समझ में नहीं आ रहा क्या चीज़ है ना। तो हाय हाय, चलते हैं पैंतर, घर पे चलते हैं ना। और घर पे चलने के बाद मिलते हैं भाई आपसे। मोटो व्लॉग में कुछ दिखाना हो मुझे हल्का सा, वो भी दिखाता हूँ आपको एकदम मस्त मस्त। और मोटो व्लॉग कैसे लग रहे हैं यार, वो कमेंट नहीं करता, आप कमेंट कर दिया करो भाई। बाकी घर नहीं करते यार, बहुत ज़्यादा बारिश हो रखी है। गाइस जब भी धुलाई करवा के लाता हूँ ना भाई, मेरे साथ यही होता है, पता नहीं क्या चक्कर है। बाकी भाई फटाफट से भाई घर निकलते हैं। अभी ना मौसम एकदम ख़राब हो रखा है, एकदम चेक करो, बहुत बुरी हालत हो रखी है भाई साहब। आज सही है, मैंने अपनी बाइक का काम करवा लिया। 1-2 दिन में इसको ऐसे रखूँगा ना भाई, वो करूँगा इसको क्या बोलते हैं ना, धुलाई वुलाई करके घर में रखूँगा 1-2 दिन भाई साहब। क्या ही मोटो व्लॉग बनाओ, हालत देखो कितनी बुरी हो रखी है। और बुरी खबर शाम को ये हो गई। ये वाला व्लॉग शूट कर रहा हूँ दूसरे फ़ोन से, और जो मॉर्निंग में व्लॉग शूट करा था वो दूसरे फ़ोन से करा था। क्योंकि ना मेरा भाई आज फ़ोन टूट गया। तो फ़ोन क्यों टूट, मतलब फ़ोन क्या गिर गया यार, वो थोड़ा इंसिडेंट हो गया ऐसा ही, तो फ़ोन टूट गया मेरा अपना जो था। दूसरा लिया है तो उससे व्लॉग शूट कर रहा हूँ। बाकी भाई हालत इतनी बुरी हो रखी है भाई, घर पहुँचते हैं फटाफट से। और बाकी भाई ओहो हो भाई, क्या ही हो रहा है, देखो तो सही कितनी बुरी हालत। ओहो हो 35 घर पहुँचते हैं ना। तो आज के व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं गाइस। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब मार देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सेफ राइड। गोप्रो इसके लिए नहीं लेके चल रहा क्योंकि भाई बारिश में पता नहीं लगता ना। ये देखो इतनी बारिश आ रही है, अब इसमें गोप्रो खराब हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई सेफ राइड।